मैच कृणाल पांड्या है, जैसे मदन जी ने कहा, गेंदबाजों ने ही आज है। जो बात कही गई है उस पर तत्कालीन रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर ने साफ तौर पर जवाब भी दिया और यही बात अब रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण ने रखी। तो जो लिखा गया है वो ये है कि हम पीएमओ को सलाह दे सकते हैं कि जो भी अफसर भारत की ओर से बातचीत करने वाली टीम का हिस्सा है वो फ्रांस के अफसरों के साथ समानांतर विरोधाभास होने से बचे। पीएमओ अगर रक्षा मंत्रालय द्वारा बातचीत के नतीजों के बारे में आश्वस्त नहीं है तो पीएमओ के नेतृत्व में होने वाली वार्ताओं में संशोधित रूपरेखा को अपनाया जा सकता है। लेकिन अब आपको ये बताते हैं कि अखबार ने इस पर तत्कालीन रक्षा मंत्री 8440 8440